नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका एक बार फिर से मेरे YouTube चैनल पे। मैं डॉक्टर विभूति शर्मा संजीवनी होम्योपैथी। आज मैं बात करूंगा मौसम में बदलाव और होने वाला सामान्य सर्दी जुकाम। मौसम में जो बदलाव अभी हो रहा है, तूफान वाला मौसम कभी आता है, कभी बहुत ज़्यादा धूप 40 से 50 डिग्री टेम्परेचर हो जाता है, कभी पानी गिर रहा है, कभी ओले आ रहे हैं। मौसम बहुत ज़्यादा सडनली चेंज हो रहा है और इस तरह के मौसम में होते हैं वायरल इन्फेक्शन। छोटी मोटी सामान्य सर्दी जुकाम खांसी होती रहती है और इस मौसम में यदि इस तरह की तकलीफें आ रही हैं तो कौन सी मेडिसिन लें, क्या करें जिससे आप घर पे ही ठीक हो जाएं। छोटी मोटी बातें हैं, छोटी छोटी तकलीफें हैं, उसके लिए आपको कहीं जाने की जरूरत नहीं है। नोट करें ये दवा, पहली दवा ये है एकोनाइट 30। एक खुराक एकोनाइट की आप लीजिए, एक बार सुबह एक बार शाम, 4 गोली सुबह 4 गोली शाम, या फिर 2 ड्रॉप सुबह 2 ड्रॉप शाम। चाहे किसी भी तरह की तकलीफ शुरुआती दौर पे हो, जैसे सर्दी हो जाना, छींक हो जाना या नाक में इरिटेशन हो जाना, ये आपकी तकलीफ ठीक हो जाएगी। दूसरी दवा है रस्टॉक्स 200। यदि आपको फीवर आ रहा है, रस्टॉक्स 30 भी आप ले सकते हैं। यदि आपको फीवर आ रहा है तो 4-4 गोली दिन में 3 बार या 4 बार आप 2-2 घंटे के गैप में ले सकते हैं। आपका जॉइंट पेन के साथ यदि फीवर आता है तो वो आपका ठीक हो जाएगा। तीसरी दवाई है पैराम्फॉस 30। थ्रोट इन्फेक्शन हो रहा है, गले में खराश है, ठीक नहीं हो रहा है, 2-3 दिन हो चुके हैं, इनमें 3 बार 4-4 गोली लीजिए, आपका थ्रोट इन्फेक्शन ठीक हो जाएगा। चौथी दवा है बायो कॉम्बिनेशन नंबर 6। 2-2 गोली दिन में 3 बार, या बड़े बच्चों का डोज है और बड़ों का डोज है 4-4 गोली दिन में 3 बार। गले में बलगम आ रहा है, खराश हो रही है, आप इसे लीजिए, आप ठीक हो जाएंगे। एक और दवा है, फीवर ज़्यादा हो जा रहा है आपको और वायरल फीवर है, बेलाडोना 30। दिन में 3 बार 4-4 गोली इसको लीजिए, आपको बहुत बढ़िया लगेगा। नेक्स्ट मेडिसिन मैं आपको बता रहा हूँ, यदि फीवर के साथ आपको बहुत ज़्यादा वीकनेस लग रही है, जेल्सीनियम 30 इस दवाई की 4-4 गोली सुबह शाम लीजिए, आप बेहतर हो जाएंगे। तो ये जो दवाइयाँ थी, ये सामान्य दवाइयाँ थी और इन दवाओं के साथ आप अपना सामान्य सर्दी जुकाम घर पर ही ठीक कर सकते हैं। यदि इसके बावजूद भी आपको ठीक नहीं लग रहा, साइनस जैसी तकलीफें आ रही है, सर्दी जुकाम बहुत ज़्यादा हो रहा है, तो फिर आपको अपने होम्योपैथिक डॉक्टर या आयुर्वेदिक डॉक्टर या एलोपैथिक डॉक्टर जिनसे भी आप कंसल्ट करते हैं, आप कंसल्ट कर सकते हैं। आप किसी भी क्लिनिक में दिखा सकते हैं, लेकिन इसके पहले भी आपकी चीज़ें ठीक हो जाती हैं इन दवाइयों से। इन दवाइयों का सेवन करें और स्वस्थ रहें। आपका स्वस्थ रहना आपकी आदतों पर डिपेंड करता है। आपकी जो आदतें हैं उसके अकॉर्डिंग ही आपकी बॉडी रिएक्ट करती है। आशा है आपको ये छोटा सा लेकिन बहुत ही सिंपल सा वीडियो बहुत पसंद आया होगा। वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें, कमेंट करें, अपने क्वेश्चन हमें लिख कर भेजें। हम जितनी हो सके कोशिश करते हैं, जितनी जल्दी हो सके वो कोशिश करते हैं कि आपको अकॉर्डिंग टू दैट कंडीशन हम आपको आपके हेल्थ की इशूज़ के अकॉर्डिंग आपको गाइड कर पाएँ। ज़रूरी नहीं है कि मैं हर बार आपको कोई दवा ही बताऊँ या मेडिसिन के बारे में डिस्कस करूँ। मैं ये चाह रहा हूँ कि आपको किसी भी तरह का हेल्थ इशू यदि होता है तो प्लीज़ हमें उसके बारे में लिखिए। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।